ये कहानी एल्सा की, जो हर सुबह अपने सबसे बड़े दुश्मन अलार्म क्लॉक से एक जबरदस्त जंग लड़ती है। जैसे ही अलार्म बजता है, एल्सा की नींद का सुकून टूट जाता है और एक नया मज़ेदार बैटल स्टार्ट हो जाता है। वो पहले स्नूज़े बटन दबाती है, फिर तकिया फेंकती है, कभी कंबाल के अंदर छुप जाती है, लेकिन अलार्म क्लॉक हार मानने को तैयार नहीं होता। अलार्म हर दफ़ा ज़्यादा ज़ोर से बजता है। जब वो आखिरकार उठती है, तो उसे एहसास होता है कि वो देर कर चुकी है। अब जल्दी से कपड़े पहनने, नाश्ता करने और स्कूल पहुंचने की टेंशन शुरू हो जाती है। वो एक हाथ से जूते पहनती है और एक हाथ में नाश्ता पकड़कर भगती है। क्या वो वक्त पर पहुंच पाएगी या फिर आज भी टीचर से डांट सुननी पड़ेगी? देखें यह मज़ेदार और हंसी से भरपूर जुंग और जानिए कि सुबह जल्दी उठना कितना मुश्किल हो सकता है।